ये ट्रिगा कंपनी का BPS पैनल है, बूस्टर पावर सप्लाई है, शॉर्ट फॉर्म में इसको हम BPS बोलते हैं। इसमें दो लूप दिया गया है, लूप 9 और लूप 5। बैटरी पावर सप्लाई दिया गया है, अभी मेन सप्लाई भी नहीं दिया गया है इसको। और ये 24 वोल्ट है साउंडर के लिए। अब इसमें क्या प्रॉब्लम है हमको समझ नहीं आ रहा है, तो इसका कम्युनिकेशन प्रॉब्लम है। ये जो लाइट जल रहा है ना, ये कंटिन्यू नहीं जलना चाहिए, थोड़े टाइम के बाद जलना चाहिए, ऐसे नहीं जलना चाहिए, थोड़ा टाइम लगना चाहिए इसमें। लेकिन इसका भी ये कम्युनिकेशन नहीं आ रहा है, FECP में इसका सिग्नल नहीं जा रहा है कम्युनिकेशन का। जब ये कम्युनिकेशन पकड़ेगा तो ये FECP में ऑलरेडी शो करेगा, लेकिन ये कम्युनिकेशन नहीं पकड़ रहा है। अभी जो भी ट्रिगा पैनल पे काम करने वाले भाई लोग हैं, कृपया इसका प्रॉब्लम क्या है बताएं, कमेंट करके बताएं। ओके, थैंक यू।